दिखाऊंगा बिमल 220 की मशीन, जो कि 24 मॉडल है। आपको लगेगा ही नहीं कि ये 24 मॉडल है, क्योंकि इसकी जो कंडीशन है बिल्कुल ख़त्म है। तो ये चेक करें, जो इसके चॉइस पे रंग है अभी लगा है, और बाकी जो इसकी कंडीशन है बिल्कुल बुरी हालत है इसकी। तो बहुत सारे हमारे सेट भी ऐसे ही करते हैं कि रोज़ ऑपरेटरों को चेंज करते हैं, जिसकी वजह से जो मशीन है वो ख़त्म हो जाती है। ये चेक करें, अभी इसका काम कर रहे थे।